में तो हम चले जाते हैं। इतना बच्चा कहीं रोता है, हर 10 मिनट में रोने लगता है। बच्चा के मैये मारता है न इतना। हाँ, मरवा बहुत भी मारता है। अभी शाम को दांत काट लिया था 2 बजे। वो इतना हाथ मारी है, अभी से नजर आती है हमको। बच्चा को ऐसा नहीं मारना चाहिए। कोटा नई दिल्ली।